हेलो दोस्तों, आज हम जानेंगे एलेक्स सिरप के बारे में। तो दोस्तों, एलेक्स सिरप एक कफ फॉर्मूला सिरप है जिसका यूज हम मेनली सूखी खांसी ड्राई कफ के लिए करते हैं। इसके अलावा एलेक्स सिरप का यूज हम नज़ला, जुखाम, गले में खराश इत्यादि में भी कर सकते हैं। अगर बात करें इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में तो दोस्तों, इसके साइड इफ़ेक्ट में हमें दवा लेने के बाद नींद आना, जी मिचलाना, सिर दर्द, मुंह सूखना आदि देखने को मिल सकता है। इसका मैन्युफैक्चरिंग कंपनी ग्लेनमार्क फार्मास्यूटिकल्स है। थैंक यू।